अस्सलाम वालेकुम। आज बनाएंगे जापानीज फ्राइड नूडल्स विद वेजिटेबल सेसमी ऑयलिया एंड ओनियन एंड गार्लिक एंड जिंजर। इनको वेरी वेल फ्राई करेंगे एंड कैरोट्स जुकीनी वेजिटेबल ऐड कर दिया। सो अभी आइए सॉस बना लेते हैं। मैंने लिया सोया सॉस, ओस्टर सॉस, केचप, ब्राउन शुगर एंड वोस्टर सॉस। अगर रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच एवरीवन। सो अभी सॉस को करेंगे वेरी वेल मिक्स। सो आइए अभी हम ब्रोकली, ब्लैक पेपर ऐड करेंगे लाइक 1 टेबल स्पून, बेल पेपर आल्सो ग्रीन एंड रेड। अभी ऐड कर देंगे बॉयल किया हुआ नूडल्स। सॉस हमने रेडी करके रखा था, करेंगे वेरी वेल मिक्स। सो डिलीशियस रेसिपी इज डन। थैंक यू सो मच।